आज अगेन हम लोग बात करेंगे कप सिरप, ब्रांडेड कप सिरप की बात, जो इंडिया के किसी भी कोने में मिल जाएगा आपको। सो गाइस लेट्स मूव। ये क्या कर दो तरफ तो बोलो। गाइस आज हम बनाएंगे ब्रांडेड जो सबसे बेस्ट कप सिरप है उसके बारे में। लाइट यहाँ पे, और मेरे कैमरामैन है, कैमरामैन ही नहीं कह सकता, मेरा भाई है वो। हाय, इंट्रो देना बहुत जरूरी होता है। आई एम डेविड सिंह रावत एंड यू आर वाचिंग DW ऑल भारत व्लॉग यूट्यूब चैनल। आज अगेन वही टॉपिक है, कप सिरप जो ब्रांडेड है, भारत में किसी भी कोने में चला जाए और इस नेम से बोल दे भाई मेरे को ये कप सिरप चाहिए, तो वो इजीली मिल जाएगा, राइट। सो गाइस अब मैं वीडियो को आगे बढ़ाता हूं, लेट्स मूव। यस, तो मैं बात कर रहा हूं कि ड्राई कफ के लिए, राइट। ड्राई कफ के लिए, जो कह सकते हैं सूखी खांसी के लिए ब्रांडेड कप सिरप है, वो है ये आस्था काइंड DX, दिस वन, राइट। ये कप सिरप है आस्था काइंड DX के नेम से। और सबसे अच्छी बात है, अगर कोई शुगर के पेशेंट है तो ये शुगर फ्री कप सिरप है। सूखी खांसी के लिए वन ऑफ द बेस्ट जो टॉप ब्रांड है उनमें से एक है, और ये ब्रांड है लाइफ मैनकाइंड का, ये राइट। और इसका लोगो आप देख सकते हैं हियर, ये ब्रांड है, और ये लाइफ स्टार ब्रांड है, ये भी इंडिया के टॉप ब्रांड में से एक है, और ये भी शुगर फ्री है। देखिए बेसिकली होता क्या है कि यार दवाई तो सभी बेचते हैं, सभी लेते हैं, बट होता क्या है कि एक्चुअल अगर मैं इसके रेट की बात करूं ना, 85 रुपीज का है, ये 85 रुपए का है। और इसकी बात करूं तो ये भी 85 रुपए का है। अब 85 रुपए खर्च करने के बाद यार जिस चीज के लिए मैं दवाई ले रहा हूं वो ठीक ना हो तो कोई फायदा नहीं है। 85 रुपए वैसे ही बह जाएंगे, खर्च हो जाएगा। मतलब अब 85 रुपए को खर्च होने के बाद एक्चुअल में वो तकलीफ के लिए अगर फायदा हो तो उसके लिए थोड़ा नॉलेज होना बहुत जरूरी है। जो मेरे चैनल में हमेशा कोई भी मैं वीडियो बनाता हूं, बच्चों से लेकर बुढ़ा यानी कि बूढ़ा इंसान देख सकता है। बुढ़ा कहने के लिए माफी चाहूंगा, हो जाता फिसल जाता है जवान शब्द, राइट। तो मैं मेरे चैनल में ऐसे वीडियो में हमेशा शूट करता हूं जो देखने लायक हो। ऐसा नहीं कि मैं यार देखने लायक नहीं हूं, राइट। तो बच्चा से लेकर बूढ़ा इंसान तक कोई भी देख सकता है। तो आज का जो मैसेज है अगेन वही ब्रांडेड दवाई के बारे में मेरा था, कप सिरप, ड्राई कप सिरप और सूखी खांसी के लिए। शुगर अगर कोई पेशेंट है तो वो ले सकता है, ये अगर नॉर्मल आदमी है वो भी ले सकता है। सो गाइस आज क्या, और हाँ याद रखिए कभी भी मेडिकल शॉप में जाए ना तो उनको बोलिए कि भैया ब्रांडेड दवाई दीजिए और डिस्काउंट लेना मत भूलिए। ये भारत की परंपरा है, हर चीज में डिस्काउंट मिलता है, बिना डिस्काउंट लिए यहाँ पे कोई खरीदारी ही नहीं होती है। और कई लोग सोचते हैं कि यार दवाई में कैसे डिस्काउंट, लोग शर्मा जाते हैं। औरत तो होते हैं, जो लेडीज होता है ना वो डिस्काउंट लेके बहुत तेज होते हैं, लेकिन जब दवाई का बारी आता है ना, दवाई का नंबर आता है, वहां चुप। उनको पता ही नहीं होता कि डिस्काउंट लेने से कहीं असर कम करेगा, असर करेगा नहीं, है ना। तो कई लोग आज भी नहीं नॉलेज है, तो डिस्काउंट लीजिए, ब्रांडेड दवाई लेना सीखिए। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो पूरा देखें, हर एक वीडियो, राइट। सो गाइस आज की वीडियो में ये मैसेज अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। बाकी विल मीट यू नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए गुड बाय एंड थैंक यू सो मच।